भाई अपना जो ऑस्की है वो सारे डॉग से आगे निकल चुका है। इसने अपनी डाइट ही बदल दी है। पराठे और दही ऑर्डर करके बैठा हुआ है और अब कहता है कि मेरे को खिलाओ। और मेरे भाई ये तू नहीं खाता भाई, तेरा तो डॉग फूड होता है ना। ये क्या क्या ऑर्डर कर देता है भाई सुबेरे सुबेरे, क्या पराठे देख बता। अरे यार लोंडे यार, कुछ तो ऐसी चीज करना जिससे तो लगे कि भाई कोई डॉग जाति का है।